अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सूर इस्तवानी है। मैं फ़ाउंडर हेल्दी अर्थ ऑर्गेनाइजेशन की हूँ। रिसेंटली एचईओ ने विज़िट किया था सचल कोट में, जो आईडीपीज़ है, जो फ्लड मुतासिर ख़वातीन हैं उनको, और उन्होंने ये रिक्वेस्ट की थी कि उनको बेसिक हाइजीन की चीज़ों की कमी है और उनको अशद ज़रूरत है और हम उनको प्रोवाइड करें। तो हमने डोनेशंस जमा की, क्राउड फंडिंग भी की हमने, और अपने फ्रेंड्स को और हमारे जितने भी लोग जिनको हम जानते हैं उनको रिक्वेस्ट की कि वो हमें फ़ंड्स दें। हमने अपने फ़ंड्स इतने गैदर किए कि हमने 150 किट्स तैयार किए हैं, मेंस्ट्रुअल हाइजीन मैनेजमेंट किट्स इनको हम कह रहे हैं। और इसमें टोटल 6 चीज़ें शामिल हैं, जो कि आज हम ले जाकर जो फ्लड इफ़ेक्टेड ख़वातीन हैं सचलकोट के गवर्नमेंट स्कूल्स में, हम उनमें डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इन किट्स में टोटल 6 आइटम्स हैं, 6 आइटम्स हैं। एक तो इसमें एक फ्रेश पेयर ऑफ पैंटीज़ है। उसके अलावा इसमें सैनिटरी पैड्स का एक पैक है, शैम्पू के कुछ सैशेट्स हैं, हेयर रिमूविंग क्रीम है, सोप और डिटर्जेंट है। सो ये 6 आइटम्स है जिनकी उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की है, और हमने 150 किट्स आज हम तैयार कर रहे हैं, और इंशाल्लाह मज़ीद आने वाले दिनों में हम मज़ीद किट्स तैयार करेंगे।